क्या आप भी बलगम वाली खांसी से परेशान हैं? दवा नहीं, घर में है इलाज। शहद प्लस अदरक सुबह खाली पेट लें, गले की सूजन और बलगम को कम करेगा। नंबर सेकंड है तुलसी और मुलेठी का काढ़ा, गले को शांत करता है और बलगम को बाहर निकालता है। नंबर थर्ड है गर्म पानी से स्टीम, छाती और नाक की जकड़न तुरंत खुलती है। नंबर 4 है लहसुन को देसी घी में भूनकर खाएं, एंटीबैक्टीरियल गुण बलगम को कम करता है और गले को शांत करता है। नंबर 5 है गर्म पानी और नमक के गरारे, बलगम को पतला करने में और थ्रोट को शॉर्टन करने में मददगार। दवा तभी लें जब ये उपाय काम न करे। ऐसी और मोर इन्फॉर्मेशन के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें माय यूट्यूब चैनल डोज एंड डायग्नोज। थैंक यू सो मच।